अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि सब व्यूअर्स खैरियत से होंगे। तो जी व्यूअर्स, मैं फिर हाजिर हुआ हूँ एक और नई प्रोडक्ट के साथ जिसका नाम है कफ रेड सिरप। तो व्यूअर, वीडियो शुरू करने से पहले जिस व्यूअर ने हमारे चैनल न्यूज़ फार्मासिस्ट को सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल न्यूज़ फार्मासिस्ट को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन उस व्यूअर तक पहले पहुँच सके। तो व्यूअर, वीडियो को एंड तक वॉच कीजिए ताकि आपको इस सिरप की मुकम्मल डिटेल के बारे में पता चल सके। तो जी व्यूअर्स, ये सिर्फ उन बच्चों के लिए, उन बुजुर्ग लोगों के लिए है जिनको पुरानी से पुरानी खांसी और खांसी ख़त्म ना हो रही हो, खांसी की वजह से उनका जो सांस लेने में उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही हो। तो उस सूरत में वो लोग कफ रेड सिरप का इस्तेमाल करके अपनी जो हेल्थ को मेंटेन कर सकते हैं। तो जी व्यूअर्स, ये आईवी लीव्स के साथ बना हुआ है। IVY लीव्स होते हैं इसके अंदर, मतलब ये पत्तों के साथ मिलकर मतलब एक नेचुरली सिरप है जो कि आपकी खांसी को जड़ से ख़त्म करता है। खांसी वो बीमारी है, अगर आपको खांसी होती है तो उसके साथ साथ आपके फेफड़े जो हैं वो भी मुतासिर होते हैं, क्योंकि खांस खांस के ना फेफड़े जो होते हैं वो ऊपर नीचे होकर उनके अंदर जख्म हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपको और ज़्यादा प्रॉब्लम्स आना शुरू हो जाती हैं। तो अगर खांसी का फौरी इलाज ना किया जाए तो इससे ज़्यादा मसाइल पैदा हो सकते हैं। तो जी वह, जैसा कि आप लोगों को पता है कि मौसम तब्दील हो रहा है, तो हमने सोचा कि चलो इसके बारे में भी एक वीडियो बना लेते हैं। तो जी, पर कफ रेड सिरप जो है ये खास तौर पे खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और जिन लोगों को दम्मा होता है, दम्मे के अंदर जो खांसी होती है उस चीज़ के लिए भी ये सिरप इस्तेमाल किया जाता है। तो जी फिर, ये खास तौर पे जो है कफ सिरप है। तो जी फिर, अगर इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसके अंदर पाया जाता है ब्रोंको स्पास्मोलिटिक पाया जाता है, कफ रिलीविंग है ये, और साइट्रोलिक है ये। मतलब साइट्रोलिक का मतलब है कि सांस लेने में आप लोगों को आसानी पैदा करता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको दमा होता है और जो रात को जब सोते हैं तो उनकी सांस से ना सीटियों की आवाज़ें आती हैं। तो ये खास तौर पे जो होती है अस्थमा की एक किस्म होती है, जिससे आप लोगों को खांसी होती है और आपको सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, ब्रीदिंग आपकी मतलब बिल्कुल स्लो हो जाती है। तो उस सूरत में आप लोग सिर्फ और सिर्फ कफ रेड सिरप का इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह जो आपकी खांसी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो जी वर, इसके अंदर शुगर फ्री है। एक तो ये शुगर वाले लोग भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ बुजुर्ग ऐसे होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा शुगर होती है, तो वो परेशान होते हैं कि भाई कौन सा सिरप इस्तेमाल करें, शुगर भी ना हाई हो और हमारी खांसी जो है वो भी बिल्कुल ठीक हो जाए। तो जी बस, ये मैं फार्मासिस्ट होने के नाते आपको इस सिरप का रिकमेंड करूंगा। जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, इसके ऊपर लिखा हुआ है अल्कोहल। अल्कोहल भी इसके अंदर नहीं पाया जाता और ना ही इसके अंदर शुगर पाया जाता है, और नॉन कलरिंग, और इसके अंदर कोई कलर भी नहीं पाया जाता और इसकी स्मेल भी नहीं है। तो जी व्यूअर्स, अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो तकरीबन 360 रुपये में हमें ये सिरप मिल जाता है। और अगर खुराक की बात की जाए तो जो 5 साल से कम उम्र बच्चे हैं वो तकरीबन एक चाय का चम्मच दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करेंगे, और 5 साल से लेके जो 12 साल तक के बच्चे हैं वो दिन में 2 चाय के चम्मच इस्तेमाल करेंगे, और जो मतलब कि 12 साल से ज़्यादा हैं, बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, जो भी हैं, वो इसके 2 चाय के चम्मच दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करेंगे। तो जी अगर हम इसकी कंपनी की बात करें तो सेल लिबॉर्ट्री इसकी कंपनी है, जो कि एक मल्टीनेशनल कंपनी है। तो जी व्यूअर्स, अगर हम इसके और आपको इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें कि इसके अंदर कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स पाए जाते हैं, इसके अंदर आईवी लीव एक्सट्रैक्ट पाया जाता है, ग्लाइरिजिया पाया जाता है। ग्लाइरिजिया जो होता है वो मतलब कि आपकी खांसी को वो करने के लिए, ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आप वैसे भी उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और इसके अंदर पाया मोरस निगरा, जो कि आपकी दमे की जो शिकायत होती है उस चीज़ को दूर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो जी व्यूअर्स, ये थी हमारी छोटी सी वीडियो कफ रेड सिरप के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर हमारी आज की वीडियो पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अगर कोई भी बात रह गई हो जो आपकी समझ में ना आ रही हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।